अभी आंटी आपको एंकल में पेन था और नीज़ में पेन था, अभी आपको कैसा लग रहा है? काफ़ी आराम है। जब मैं आई थी तो बिल्कुल मेरे दर्द के मारे मतलब सीढ़ियाँ चढ़नी मुश्किल हो रही थी। अभी चलाया है डॉक्टर साहब ने, तो वो मेरे को काफ़ी आराम है चलने में। काफ़ी आराम है चलना। काफ़ी है। चल ठीक है।